इसका एकदम बीच से टूट गया है टेलर। देखिए टेलर वाला खलासी बेचारा मदद कर रहा है। बाल इसका बहुत बड़ा। रायपुर शहर में आपका स्वागत है। हम लोग भी अपना सब तिरपाल नीचे गिरा के बढ़िया से सुखा ले रहे हैं इसको। बढ़िया से अब की मोड़ के रखें, कितना भी बारिश है तो भीजे नहीं। ये देखिए एक काय के लिए बैरियर लगाया है बाबा नो एंट्री में, क्योंकि छोटी गाड़ी है नहीं बड़ी गाड़ी है। हम लोग को यहाँ से दाहिने मार देना है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉक में। पिछला ब्लॉक में देखे थे कि हम लोग रायपुर से 70 किलोमीटर पीछे रुके थे, वो जाम में चाँपा पड़ गया था। तो अभी यहीं पहुँचे हैं, क्या बोलता है, अब 10 किलोमीटर पीछे हैं। गांव का नाम सारगांव की सारा गांव बोलता है। सारा गांव में आके खड़े हैं। ये टेलर वाले के चक्कर में ही खड़े हैं, वो पीछे रह गया है, जाम में पीछे रह गया। बोला आ रहा हूँ रुकिए, या छोड़ देगा तो गड़बड़ा जाएगा। इसके चक्कर में वो कर नहीं पा रहे हैं, जा नहीं पा रहे हैं। अब थोड़ा सा रह गया, पूरा रास्ते उसको लेके आ गया साथ में, तो अब छोड़ के जाने में भी नहीं बन रहा है। इधर ही साइड किए हैं। तब तक हम लोग चाय वाय पी लिए। चाय पी लिए। गुड मॉर्निंग। इधर ही खड़े हैं साइड में। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ से आता है टेलर वाला तो निकलते हैं, क्योंकि लेट हो रहा है। पार्टी वाला फ़ोन पे चढ़ा हुआ है कि जल्दी आइए। अब वहाँ यहाँ से तो जल्दी जल्दी सब पार्टी बोल देता है, लेकिन वहाँ पहुँचने के बाद बोलता है आजकल 2 घंटा 1 घंटा। लेकिन अब तो वहाँ जाने के बाद ही मालूम चलेगा। वकील भाई देखिए खान साहब की गाड़ी में जा रहे हैं। दोस्तों बज गया सुबह के 9:30। टेलर वाला आ गया है, वहाँ से तो निकल गए हम लोग। अब 15-20 मिनट में पहुँच जाएंगे विधानसभा वाले रोड पे। इसमें क्या है, वो रोड पे ओवरटेक भी नहीं मार सकते, तो सब लोग आगे 16 चक्का वाला है, उसके बाद मैं हूँ और पीछे से टेलर वाला आ रहा है। तो बोल दिया हूँ उसके पीछे रह गया तो पीछे ही रह जाएगा, इतना रुकेंगे नहीं। जैसे मतलब मजाक से बोला उसको, बोला नहीं आ रहे हैं तो पीछे ही है, आ रहा है पीछे। देखिए आज खाली कर पाता है पार्टी वाला कि नहीं। रुके थे तब से तो 4 बार कॉल कर दिया कि जल्दी आइए। वो भी करता है कि नहीं, वो तो जाने के बाद हर पार्टी ऐसे ही बोलता है रास्ते से कि जल्दी आइए, और वहाँ पहुँच जाने के बाद खड़ा करवा देता है। शाम को करेंगे, सुबह करेंगे, 2 घंटे में करेंगे, यही सब होता है। फिलहाल यही पार कर रहे हैं। रोड डबल है लेकिन बढ़िया रोड है, गड्ढा वड्ढा नहीं है। ये सब में रात में आएंगे तो अच्छा लगता है, खुला। छोटी गाड़ी नहीं चलता है ना, छोटी गाड़ी पैसेंजर गाड़ी तो थोड़ा खुला रहता है। दिन में भी प्रॉब्लम नहीं है, सब सिस्टम से ही चलते हैं। तो रायपुर शहर में आपका स्वागत है। विधानसभा रोड पार कर रहे हैं। अब यहाँ से दाहिने मारना है और सीधे धनेली, क्योंकि सीधा चला जाएगा टाउन में। रायपुर शहर में हम लोग को नहीं जाना है नो एंट्री में, क्योंकि छोटी गाड़ी है नहीं बड़ी गाड़ी है। हम लोग को यहाँ से दाहिने मार देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से दाहिने मारते हैं और पहुँचते हैं धनेली। थोड़ा सा ट्रैफिक है। ये रुकवा दिया, कोई मंत्री जा रहे हैं यहाँ से। लाल झंडा कुछ लिखा नहीं है गाड़ी के ऊपर। कोई बड़े अधिकारी या कोई बड़े मंत्री होंगे। इधर से भी कोई जा रहे हैं। विधायक, कटघोरा विधायक।
थैंक यू। ये काय के लिए बैरियर लगाया है बाबा? तीनों गाड़ी को भी आरटीओ पकड़ा था ये रोड में, विधानसभा वाला रोड में, लेकिन कुछ नहीं लिया। सब कुछ चेक किया बढ़िया से, सब कुछ ओके था, छोड़ दिया। वो दोनों को कुछ लिया क्या मालूम, नहीं मालूम, क्योंकि वो दोनों का लिफ्ट उठा हुआ था, दोनों का टायर लिफ्ट वाला वो दोनों गाड़ी का फूटा हुआ है, तो इसके लिए लिफ्ट दोनों गाड़ी उठा के चला था। ये बात वो दोनों को कल ही मैं बोल रहा था कि रात में पार हो जाए, रात में प्रॉब्लम नहीं होगा, दिन में जाओगे लिफ्ट उठा के चलोगे, जगह जगह पे रुकवाएंगे आपको, क्योंकि आप छत्तीसगढ़ में लिफ्ट उठा के नहीं चल सकते, गाड़ी ओवरलोड मानी जाती है। लेकिन वो लोग नहीं माना, वही बात हुआ अभी तीनों वो दोनों के चक्कर में हमको भी रोकवा दिया। लेकिन मेरा तो कांटा पर्ची है, ई चालान और इनवॉइस से सब देखे, बोले ठीक है आप जाइए। वो लोग भी छोड़ दिया, वो लोग को भी पीछे देख रहे हैं आ रहा है, लेकिन क्या मालूम कुछ लिया कि क्या किया पता नहीं, मेरे ख्याल से छोड़ दिया होगा, क्योंकि वो जो तो अंदर बैठे थे अधिकारी जो आरटीओ साहब, वो बढ़िया आदमी लग रहे थे बात से। धनेली पहुंचने वाले हैं, धनेली के पहले पुलिया है वही वाला ढूंढ रहे हैं। अब इसके बाद धनेली आएगा, वहाँ से राइट मार के 4 लाइन पे चढ़ जाएंगे। उसके बाद जाना है उरला। उरला लोकेशन भेजा है, लेकिन वो आगे वाला गाड़ी है 16 चक्का, उसके पास भेजा है। चलिए चला जाए, पहुँचते हैं कंपनी के ऊपर। धनेली नाला से दहीने मारने के बाद आगे आएंगे तो 1 किलोमीटर 4 लाइन है, 4 लाइन पे बाएँ चढ़ जाना है। टाटीबंध की तरफ जाने के लिए बोला 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर आगे जाने के बाद रिलायंस का पंप है, वही पंप पे बोला है रुकने के लिए, मतलब लेबर बोला है रुकने का, उधर ही खड़ा है, बोल रहा है। लेबर भी आके बैठा है, अब आके बैठा है कि नहीं बैठा है अब तो जाने के बाद मालूम पड़ेगा पार्टी वाला कितना सच बोल रहा है। चलिए चलते हैं रिलायंस के पंप पे। टेलर वाले को भी पीछे पीछे लेके आ रहा हूँ, दूर दूर तक नज़र दौड़ा रहे, कहीं जियो का पंप नहीं दिख रहा। बोल रहा है, फ़ोन किए तो बोल रहा है कि आइए ना, मिलेगा मिलेगा। मैं बोला मिलेगा, लेकिन 10 किलोमीटर आगे मिलेगा, आप बोले 1 किलोमीटर है, तो मेरे को भी पता है जियो का पंप मिलेगा, लेकिन अब आप बोले 1 किलोमीटर और यहाँ पे 6-7 किलोमीटर आगे अभी तक दिख नहीं रहा है। बोला आइए आइए, लेबर बैठा है, बोल के काट दे रहा है। गाड़ी देखिए फंसा के कैसे कर दिया है। आज रास्ते में कल से कम 10-15 गाड़ियों का एक्सीडेंट दिखा है, एकदम बीच से टूट गया है टेलर। बारिश में थोड़ा संभल के चलाना चाहिए, आज संभल के कच्चे में उतारो, नहीं तो तुरंत फंस जाता है। तो कन्फर्म हो जाए कि ज़मीन पूरा बैठा हुआ है तभी उतारना चाहिए। जियो का पंप तो दिखा, वहाँ से 8 किलोमीटर बोलता है, 1 किलोमीटर है। जियो जियो जियो। तो सबकी गाड़ी गई खाली करने के लिए, हमारी गाड़ी अभी यहीं खड़ी है। हमको थोड़ा सा काम है, फास्टैग में पैसा ज़्यादा काट रहा है, तो फास्टैग दूसरा भिजवाए हैं मालिक, वही बोले कि फास्टैग वाला बोल रहा है थोड़ा सा रुकिए, पहुंचने वाले हैं गाड़ी के पास, तो यही तैयार कर रहे हैं। वो लोग तो गया, फास्टैग वाले का कॉल आया था, बोल रहा है 10 मिनट में आ रहे हैं, रुकिए थोड़ा सा, चल जाएंगे तो फिर लटका दे, क्योंकि बोल रहे हैं मालिक ये वाला फास्टैग में बहुत पैसा काट रहा है। चलिए रुकना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, आते हैं तो लेके निकलते हैं यहाँ से। फाइनली दोस्तों कंपनी के अंदर तो पहुँच गए, जहाँ लोडिंग करना है। वकील भाई खाना बनाने के लिए लग गए। देखिए वो दोनों गाड़ी, मैं लेट हो गया फास्टैग के चक्कर में, इसके लिए वो दोनों आके लगा दिया, तब उसका खाली होगा, उसके बाद ही मेरा लगेगा। और एक ये गाड़ी खाली लगी है। और चलते हैं नहाने के लिए, एकदम गर्मी लग रहा है। नहा के आते हैं दोस्तों, फिर खाना बनाएंगे वकील भाई, तो खा के सोया जाएगा। चलिए दोस्तों, अपना नहाना धोना तो हो गया, आप भी नहा लीजिए। हाँ, तिरपाल खोल के बोरे नहाएंगे। वो सब गाड़ी अभी तो आधा हुआ है, आधा भी बाकी है। ये तो खड़ी है, कंपनी का गाड़ी खड़ा है। अपना तो अभी तिरपाल ही नहीं खोला है, अभी नहीं खोलने के लिए बोल रहा है। वो हो जाएगा तब बोलेगा खोलने के लिए, उसके बाद तिरपाल अपना सिंपल लेके जाएगा, सिंपल पास करेगा, उसके बाद अपना गाड़ी लगाएगा। इधर खाली करके खड़ा है। खोलिए वकील भाई।
वो वाली गाड़ी अब खाली होने के लिए अब हम लोग का लगेगा। हम लोग भी अपना सब तिरपाल नीचे गिरा के बढ़िया से सुखा ले रहे हैं इसको बढ़िया से। अब की मोड़ के रहेगा, कितना भी बारिश है तो भीजे नहीं। ये देखिए टेलर वाला खलासी बेचारा मदद कर रहा है। बाल इसका बहुत बड़ा बड़ा है। वकील भाई, इसको जितना का खाना नहीं बेचारे को खिलाएं उससे ज़्यादा इसका निकाल रहे हैं आप। ठीक है दोस्तों, गाड़ी लगाते हैं। वो डाला साफ़ हो रहा है उनका, बच गया है 2। लंच के बाद डाला खाली कर दिया था पहले ही। लंच के बाद मतलब बोला कि डाला साफ़ करेंगे। लेबर है बेचारे, मेहनत करते हैं तो लेडीज लोग ज़्यादा थी। देखिए हमारा 1 तिरपाल 2 तिरपाल है, वो ये वाला वाटर प्रूफ, और एक ऊपर है और एक प्लास्टिक है। चलिए लगा के गाड़ी हम भी फ्री हो जाएंगे। शाम के बज गया 4:30 और ये सब गाड़ी तो खाली हो गया। एक ये है और एक इधर निकल गया खाली करके। अपना गाड़ी लगा है अनलोडिंग पॉइंट पे। दोस्तों आधा घंटा और लगेगा खाली होने में। लगा के साइड में इतना धूल उड़ रहा है, फिर काले हो जाएंगे पूरा एकदम। हल्का सांस है यहाँ पे 5 मिनट रुक जाएगा ना, नाक से पूरा काला काला निकलना चालू हो जाएगा, इतना उड़ रहा है। और इतना बेकार है कि लोहे के अंदर गाड़ी के अंदर सट जा रहा है, तो बहुत कोशिश करने के बाद, बहुत रगड़ने के बाद छूटता है। चलिए यहाँ से भागते हैं। का तो खाली हो गया। अब हम लोग, मेरा गाड़ी लगा है। अब प्लान बन रहा है कि जा रहे हैं खान साहब सब्जी लाने के लिए। यहाँ पे तो देख सकते हैं कुछ है नहीं, जा रहे हैं लोग सब्जी लाने के लिए। यहीं पे आज खाना बनेगा। क्यों भाई, बनेगा ना? ये भाई हेमंत भाई है रायपुर के। हेमंत भाई है रायपुर। हेमंत भाई, नाम याद रहेगा। हेमंत दास बनपुरी। हेमंत साथ भैनपुरी। कभी मिलिए इनसे, आदमी बहुत बढ़िया है। अरे ये तो अपना भाई है छोटा। अरे खान साहब को तो आप देख ही चुके हैं। अब कुछ लेके आते हैं, यही बनेगा, खाएंगे, फिर यहाँ से निकला जाएगा। क्योंकि हवा खुला खुला देख सकते हैं आप, कितनी हरियाली है यहाँ पे। गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है ब्लॉग के दूसरे दिन में। कल खाली करके तो रात में निकल गए थे, वहाँ से आ गए हरीश पंप के ऊपर, यहाँ ट्रांसपोर्ट नगर के पास में। इधर ही गाड़ी खड़ा किए हैं। सब इतना जगह नहीं है, जगह एकदम लास्ट में मिला है। बहुत गाड़ियाँ हैं, देखिए ना, लाइन लगा हुआ है दोनों साइड। पूरा एकदम गाड़ी भरा हुआ है। वकील भाई को नमक लाने के लिए भेजे, अभी तक दिख नहीं रहे कहीं पे। पूरा एकदम हम लोग लास्ट में लगाए हैं। देखते हैं। डाला कल धोया था कंपनी में, वॉचमैन को 30-40 रुपया दिया था। पाइप बेचारा चालू कर दिया था डाला धोने के लिए। निकला नहीं होगा, काला काला था पूरा। साफ तो दिख रहा है, झाड़ू मार देंगे बस हो जाएगा। बहुत पानी मारे थे कल। इधर तक गाड़ियाँ देखिए भरा पड़ा। ठीक है दोस्तों, करते हैं ब्लॉग को एंड। देखिए भाड़ा वाड़ा का क्या होता है, करते हैं ब्लॉग को एंड। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।